निशास्ता बनाने के लिए मैंने ये बादाम भिगो के छील लिए हैं। 20 बादाम हैं और ये है मुनक्का जिसके मैंने बीज निकाल दिए हैं। ये सफ़ेद काली मिर्ची है, ये हरी इलायची और ये खरबूजे के बीज और थोड़ी सी खसखस। अंदाजे से आप ले सकते हैं सब कुछ।